नहीं। फरमाइए सुंदर साथ जी। आप हक श्री राजी महाराज वेदांत के धनी सच्चिदानंद स्वरूप आप श्री प्राणनाथ जी फरमा रहे हैं, जब हुक्म की पहचान हो गई तब हमें इस बात का एहसास हो गया कि अब जो कुछ भी हो रहा है उसमें हम क्यों उस बात की चिंता में करें जब हमें हुक्म की पहचान हो गई, पता चल गया। इस इल्म से धनी के हुक्म की बात समझ में आ गई कि हमारी सुरता को इस खेल में लाना भी हुक्म से धनी की इच्छा से हुआ, इस तन के साथ जुड़ना भी धनी के हुक्म से हुआ। दैट इज नॉट अवर चॉइस। अर्श की रूह को किस तन के माध्यम से एक खेल देखना है ये उसकी चॉइस नहीं है, वो हुक्म की बात है। हुक्म जिस तन के संग लीला दिखाना चाहता है रूह की सुरता को उस तन के संग जोड़ देता है। इस खेल में भी हुक्म ही हमें ढूंढ के राज्य के चरणों तक लेकर आया। ये भी उनकी मर्जी से हुआ। ये बात का तो हमें भी आज एहसास हो रहा है कि हमने राज्य को पाने के लिए, ढूंढने के लिए हमने क्या किया? कुछ भी नहीं। स्वयं धनी जी हमें ढूंढते ढूंढते हमारे घर तक आ गए और हमें पकड़कर राज्य के चरणों में लगा लिए। ये तो पत्थर था, उसको तराशने का काम तो राज्य के हुक्म ने ही किया। हम कहां से ये बातें जान पाए? हम कैसे ये बातें बोल पाते हैं? ये सारा मेरे प्रीतम के हुक्म का तो किया जा रहा है। अब हुक्म की हो गई पहचान, बेशक अब उसमें कोई शक नहीं रहा कि संसार के अंदर ये बात, एक पेड़ का पत्ता भी हिलता है तो वो उनके हुक्म से होता है। उनके हुक्म के बिना हम एक सांस भी नहीं ले पाए। इतने बेशक हो गए, इतनी हमें धनी के हुक्म की पहचान हो गई। अब हमारे सिर पर कौन सा बोझ रह गया? अब कौन सी जिम्मेवारी रह गई? अब ये मैंपना कहां से आ गया? अब तो सारा मैंपना छूट गया। अपनी सारी चिंताओं की गठरिया राज्य के सर पे रख दी। आप जानो जो करना है। जो हम ये समझ रहे थे कि ये सारा सब कुछ मैं कर रही हूं, मैं कर रहा हूं, अब ये हुक्म से पता चल गया कि मेरा तो कुछ बल चल ही नहीं सकता, मैं तो कुछ कर ही नहीं पा रही, सारा आपकी मर्जी से हो रहा है। मैं मारू बल जानियो हूं तो छू अति मूढ़, थाय सर्वे धनी थकी ते में कीधु दृढ़। अब दिल में एक दृढ़ता हो गई, मेरे बल की मुझे पहचान हो गई कि मैं कुछ नहीं कर सकता। जो कुछ हो रहा है प्रीतम ही करवा रहे।
हम तो ऐसे मुसाफिर थे जो ट्रेन के अंदर मुसाफरी कर रहे थे और अपने भारी भरकम बक्से को अपने सर पर रखकर चल रहे थे कि ट्रेन के ऊपर और बोझ न पड़ जाए। कितने गलत थे कि हम जब ट्रेन में हैं तो हमारे सर पे रखे हुए बक्से का वजन भी तो ट्रेन के ऊपर ही तो जाता है। क्यों ना हम बक्से को उतार कर बाजू में रख ले। ये इल्म से पता चल गया कि अब हमारा बल कुछ भी नहीं चल रहा। अब बोझ सिर हम न रहा। अब हमारे सिर पे कोई जिम्मेवारी न रही। हम जो तड़प रहे थे कि इतना कुछ होने के बाद भी मेरी आत्म जागृत क्यों नहीं हो रही है, ये खेल खत्म क्यों नहीं हो रहा है, अर्श में हम जागृत क्यों नहीं हो रहे। ये सारे प्रश्न हमारे समाप्त हो गए। अब बोझ सिर ना रहा, हमारे सिर पे कोई जिम्मेवारी ना रहेगी। आपकी मर्जी, जब चाहे जगाओ, जब तक रखना चाहो खेल में रख लो, आपकी मर्जी। क्योंकि आपके हुक्म के बिना तो यहां कुछ होने वाला ही नहीं है। हमें तो क्या करना है, बस सनमंद मूल को मैं तो पाऊं बल छोड़ो न जाए। बस इस संबंध को याद रखना है। तब अब छल बल मोहे कहां करे। अब ये छल, ये माया, वो मुझे क्या कर देगी। मैं तो आग से दियो उड़ाए, उसको जड़ मूल से निकाल दिया, चाहते ही खत्म कर दी। अब जब चाहते ही न रही मेरी, तब ये छल मुझे क्या करेगा। मुझे इतना करना है, बाकी आपकी मर्जी। आप चाहे तो हुक्म को हुक्म कर दो, आज जगा देवे। आप चाहो तो यहां रखे रखो, हमें क्या फर्क पड़ेगा। हम आपकी मस्ती में मस्त रहेंगे। अब आप जानो इस तन को कब तक रखना है, कब खत्म करना है, कब अर्श में हमें जागृत कर देना है, कब हमारी फरामोशी तोड़नी, कब फिर इश्क की लीला में प्रवृत्त होना, आप जानो। बोझ हमारे सिर न रहे। जो ये बोझ लेकर मैं घूम रही थी इतने दिनों तक, इस बोझ से मैं दबी हुई थी कि ऐसा क्यों नहीं। दिल में एक उमंग भर कर चल रही थी कि मैं जागनी करा दूंगी। धनी ने मुझे बल दिया है, मैं सबको जगाऊंगी। अब ये भी नहीं होगा। न तो मेरे स्वयं का मुझ पर कोई अधिकार है, न कोई कार्य करने का मुझ पर कोई बोझ रह गया। आप जानो। अब हमारे पास हमारे कह सके ऐसा कुछ नहीं रह गया। ये बात हमें आपके इल्म से, इल्म भी तो आपका हुक्म है। इल्म भी आया तो आपके हुक्म से ही तो आया। ये इल्म हम तक पहुंचा तो भी आपके हुक्म से ही तो पहुंचा। हम इल्म के साथ जुड़ गए तो भी आपके हुक्म से ही तो हुआ। और इल्म की समझदारी भी आई तो भी आपके हुक्म से। ये दावा लिया हमने ब्रह्म सृष्टि का तो भी आपके हुक्म से। बिना आपके हुक्म में और कुछ भी नहीं हो सकता। तब हम अपने सिर पर
किस चीज का बोझ रख कर चले। आप जानो धनी, क्या करना है, कैसे रखना है। अब हमारा हमपना कछु न रहा। अब भूल हमारी जरा नहीं, कि आपके इल्म से हमें समझ में आती बात कि अब हमारी भूल कहीं नहीं। और आप भी कब तक हंसी करते रहोगे, क्योंकि आपने भी तो दावा किया था, मैं रह न सकूं रूबिन। आपने ही तो हमें वादा किया था कि मैं तुझे जगाने के लिए आ जाऊंगा। जब मैंने अपनापन छोड़ दिया, अपनी मैं खुद ही टाल दी, अब आप भी तो थके। अब क्या करोगी, कितनी हंसी करोगी। अब हमने ये बात को स्वीकार कर लिया, जब मानी अपनी भूल, हमने अपनी हार स्वीकार कर ली। आप यही तो चाहते थे कि हम आपके प्यार को कबूल कर ले, कि हाँ आप ही आशिक। इश्क का ही तो रबद हुआ था। हमने कह दिया था कि हमारा इश्क ज्यादा है, यही तो बात थी। और आप ये बताना चाहते हो कि आपका इश्क ज्यादा है, ठीक है, हमने कबूल कर लिया। आप कहो वैसा। अब क्या रह गया, अब हम में हमपना कछु न रहा। तब आप क्या करो, अब भूल हमारी जरा नहीं। अब इल्म से जब ये बात हमें समझ में आ गई कि हमारी तो भूल कहीं नहीं, आप भी हंसी करके अब थके। आओ प्रीतम, अब ले चलो। अब तो इस खेल से वापिस घर पहुंचते हैं। जो देखना था वो तो देख लिया, अब क्या रह गया, अभी और क्या है आपके दिल में, अभी इससे अधिक और क्या दिखाना चाहते। अब तो हंसी करते करते आप भी थक गए हो। बात आई सिरा हुक्म के, अब काहे बिलखे रूह खासी। जब सारा कुछ हुक्म के सर पे ही है, तो मैं किस बात को लेकर तड़पूं, किस बात को लेकर मैं बिलखूं। जब आपकी ही मर्जी चल रही है, आप कोई बात और हमारी सुनने वाले ही नहीं हो, तो मैं किस बात से आपको विनती करूं, क्यों तड़पूं मैं। अब मुझे बिलखने की कोई आवश्यकता नहीं, आपकी मर्जी। जानो तो राजी रखो, जानो तो दलगीर, आपकी मर्जी। यहाँ पाक करो हादीपना, या बैठा हो माए तकसीर। गुनहगार बना है आप बनाओ, पाक साफ करना है आप करो, राजी रखना है आप जानो, दलगीर रखना है आप जानो। आपके हुक्म की बातें अब हमारी समझ में, बात आई सिर हुक्म के, अब सारा कुछ आपके ऊपर ही आ गए। आप ही तो हुक्म बनकर आए हो, हुक्म कोई आपसे अलग थोड़ी है। अब तो हुक्म की हमें पहचान हो गई, हुक्म को हमने अच्छी तरह से समझ लिया।
कि हुक्म है क्या? आपकी ही दिल की मर्जी तो हुक्म है। हुक्म बनकर आप ही तो यहाँ पे आए, इल्म लेकर भी आप ही तो यहाँ पे आए, खेल दिखाना भी आप कर रहे हो और खेल से निकालने का भी आप ही तो कर रहे हो। उच्चित भी आप दिला रहे हो और मैं खुद ही भी आप ही भर रहे हो। हमने अपने आप को आपके हवाले कर। अब क्या करना है आप जानो। बात आई सिर हुक्म के, सारा जो कुछ भी करना धरना है आपके सर पे रह गए। अब हमारी जिम्मेवारी कुछ न रही। अब तो तड़प भी शांत, क्योंकि समझ में आ गया आप जब चाहोगे, जैसे चाहोगे वैसे ही होगा। तो हम क्यों तड़पे, बस आपको याद करते रहेंगे। लेकिन ये इश्क ऐसी बला है जो अपने आशिक के बिना एक पल भी रहने नहीं देती। जब दिल में इश्क का रस भर गया है, अंग अंग में वो अगिन व्याप्त हो जाती है। कितना भी कहे हम आपके बिना नहीं रह पाते। आप रह लो हम बिन, आप हमारे खुश रहो, हम नहीं रह पाते आपके बिना। कितना भी आप समझा लो, क्या करें। हमारी हालत ही कुछ ऐसी आपने कर रखी है। लेकिन फिर भी जब आपके हुक्म के सिर आपके ही सर सारी जिम्मेवारी है, अब हम आपके ही इंतजार में रहेंगे कि जब आपकी मर्जी हो आप हमें जगा देंगे। देखना था सो सब देखा, हक इश्क और पातशाही। यही तो आप दिखाना चाहते हो। ये इल्म से पता चल गया कि वाहिदत का इश्क और हक की पातशाही, ये दोनों चीजों का हमें अर्श में पता नहीं था। आपकी पातशाही, आपकी साहिबी का पता नहीं था हमें। पहला सागर मेरे प्रीतम की साहिबी का। हम आपकी साहिबी को अर्श में रहते हुए भी नहीं जान पाए थे कि आपकी साहिबी क्या है। अब एक इल्म से हमें पता चल गया, क्योंकि अर्श में आपका इल्म भी तो काम नहीं कर रहा। जहां आप स्वयं मेरे सन्मुख हो वहां इल्म की क्या आवश्यकता। इस वास्ते अर्श में हम आपकी साहिबी का पता न चल पाए। अब यहां पता चल कि अर्श भी आपकी साहिबी है और फर्श भी आपकी ही साहिबी है। अर्श की सारी न्यामतें जो हम उन न्यामतों को न्यामतें जानते थे, अब पता चल गया कि सारा आपके अंग के नूर का जहूर है। अर्श में ये बात हमें कभी नहीं पता चली। हम अर्श की न्यामतों को अर्श की न्यामतें जानते थे,
अब इल्म से पता चल गया कि सारा सब कुछ आपका ही स्वरूप है। हम पशु पंछियों को पशु पंछी के रूप में जानते थे। हम ये मानते थे कि ये पशु पंछी हमारा मुजरा कर रहे, हमारा अभिवादन कर रहे हैं, हमें रिझा रहे। अब पता चला कि वो पशु पंछियों के रूप में आप स्वयं होकर हमें रिझा रहे हो, मुजरा कर रहे हो, हमें सवारी करा रहे। हम नहीं पहचान पाए थे अर्श में आपकी ये साहिबी को। जिस पशु पंछी के ऊपर हम सवारी करते थे, हम जानते थे कि ये तो पशु पंछी है और हमारे सवारी करने के साधन है। अब इल्म में पता चल गया कि ये तो आपके ही अंग का जहूर है, नूर ही तो है। अब पता चला कि ये नूर जमाल के नूर का कतरा है। अब चाहे पेड़ पौधे, चल जिमी वायु आकाश तेज महलाते, अर्श की सारी नियामतें आप ही हो, ये आपकी ही साहिबी। इस बात का अर्श में कभी पता नहीं चला। हम मान बैठे थे कि अर्श की सारी प्रकृति हमारे इशारों पे चलती। अब पता चला कि वो सारे आपका ही तो जहूर था। तब हमें इस बात का एहसास हो गया कि ये आपकी ही तो पातशाही है, आपकी ही साहिबी। हम मानते थे कि हमने दिल में ले लिया और अर्श की प्रकृति में तुरंत ही वो बदलाव हो गया। अरे हम दिल में बोले, उस मुख से एक शब्द निकले, उससे पहले वो सुख वहां पे खड़ा हो जाता। अभी तो हम दिल में लेवे, उससे पहले घनघोर घटाए छा जाती। हम बोले उससे पहले तो बूंदा बूंद बारिश हो जाती, और हम बोले उससे पहले तो कड़कती धूप निकल जाती। हम ये बात मान रहे थे कि ये हमारे दिल के चाहने से हो रहा है। अब पता चल गया कि ये तो सारी आपकी पातशाही है, आपकी साहिबी है। आप मुझे रिझाने के वास्ते ये सारे स्वरूप धारण किए हुए। इस बात का अर्श में कभी आपने एहसास भी नहीं होने दिया। अर्श की इतनी सुंदर मोहलाते, पुखराज की मोहलाते, मानिक की मोहलाते, जवीरों की मोहलाते, 24 हांस की मोहलाते, बड़ी रांग छोटी रांग की मोहलाते, टापू महल की मोहलाते, किस किस को याद करूं मैं। हम इन मोहलातों को मोहलाते जानते थे। अब पता चला कि वो सारे कुछ आपकी ही साहिबी, और इस वास्ते वो है ताकि आप हमें और लाड कर सको। इस बात का हमें अर्श में कभी एहसास नहीं हुआ कि आपकी साहिबी क्या है। और ये फर्श भी आपकी ही पातशाही है, आपके ही हुक्म के अधीन है।
अक्षर के पांव पल में ऐसे कई इंड आलम उपजत खपत। ये आपकी ही पातशाही है, ये हमें अर्श में कभी पता नहीं चला। और यही पातशाही दिखलाने के वास्ते आप हमें खेल में लेकर आए। देख ली धनी आपकी पातशाही को, समझ लिया हमने आपकी पातशाही को, और वहदत का इश्क, आपके प्यार को भी समझ। जो आपने कहा था रूहें तुम्हें तुम्हारा प्यार तो नजर आ रहा है, मेरा प्यार नजर नहीं आ रहा, ये इल्म से अब हमें आपका प्यार भी नजर आने कि ये अर्श की अनंत मोहलाते, अनंत न्यामतें आपका प्यार जताने के वास्ते ही तो लेकर खड़े। वो पशु पंछियों के रूप में आपका इश्क ही तो हमें अर्श की सवारी का आनंद देता। इस सुखपाल में बैठकर जो आसमान की सैर कराते थे, वो आपका ही तो इश्क था। वो झूले बनकर आप स्वयं हमें अपनी गोद में लेकर झुलाते थे, ये आपका ही तो इश्क था। अर्श में हमें इस बात का कभी एहसास भी ना हुआ कि आपके हुक्म की ये सारी लीलाएं आपके इश्क के वास्ते ही तो है। और आज खेल में भी लेकर आए हैं तो आपका इश्क जताने के वास्ते ही लेकर आए, आपकी आशिकी ही बताने के वास्ते आप हमें अर्श से फर्श में लेकर आए। कदीम से ये रबद चल रहा था कि हम आपके आशिक हैं, आपकी आशिकी कभी हमारी नजरों में ना आई। आज आपके हुक्म ने इस इल्म के माध्यम से, इस जागृत बुद्ध के माध्यम से आपके सारे राज खोल कर दे दिए, आपके दिल के सारी बातें बता दी। आपकी साहिबी का सागर का पता चल गया, चौथा सागर आपके इश्क का सागर, ये पता चल गया कि किस कदर आप हमें चाहते। अर्श की सारी रामतों का पता चल, जितने भी खेल हम अर्श में खेल रहे हैं, उन सारे खेल में आप हमें जिताते हो, आप स्वयं हमेशा हार जाते हो, क्योंकि आप मुख कर्माने हमारे न देख सकते। ये आपके इल्म से हमें पता चल गया कि आपके दिल में हमारे वास्ते कितना इश्क भरा पड़ा है। आपके इश्क का पता चल, आपके साहिबी का पता चल, आपके इल्म से आपके दिल के अंदर भरे सारे रहस्य, कितनी चाहत है आपकी हमारे वास्ते, ये भी आपके इल्म से आपने हमें बता दी। किस कदर आप हमारे मेहरबान हैं, कितनी मेहरबानी गिनाऊं आपकी। गिन ना सकूं, आपके एहसान उतार न सकूं, इतने गुण आपने हम पर किए।
अर्श में भी और फर्श में। आपने सदा हमें लाड किए और आपके लाड कभी दिखाए, और हमने अपने इश्क को बढ़ चढ़कर आपसे रबद कर दिया। आपके इस हुक्म से हमें इस सारी बातों का पता चला। जो खेल देखने के लिए, जो चीज आप दिखाने के लिए इस खेल में हमें लेकर आए थे, वो बातें हमें देख ली, वो बात हमारी समझ में आ गई। आपकी पातशाही और आपका इश्क, आपकी आशिकी, एक एक बात का हमें एहसास हो गया, एक एक बात का हमें पता चल गया। अब क्या रह गया है धनी? अब मानी अपनी भूल, हमने अपनी भूल मान ली। अब आपके इल्म से ये सारी बातों का हमें पता भी चल गया। जो अर्श में हमें कभी एहसास भी नहीं हो रहा था। आपके लाड इतने अधिक थे कि आप कभी इन बातों को जताना ही नहीं चाहते थे, और हम है कि पागलों की तरह आपसे बहस कर रहे थे कि हमारा इश्क ज्यादा है, हम आशिक है आपके। हमें हमारी आशिकी तो नजर आई, आपके प्यार को हमने नजरअंदाज कर दिया, कभी ना देख पाए। हम तो ये समझते थे अर्श में कि हम आपको लाड करते हैं, हम आपको श्रृंगार कराते हैं, हम आपसे कई तरह के इश्क के सुख लेते हैं, देते हैं। ये सारे सुख के पीछे आप ही छिपे थे, इस बात का हमें एहसास हो गया। देखना था सो सब देखा, अब और क्या रह गया है धनी? यही तो बातें अर्श में पता नहीं थी। आपकी साहिबी, आपका इश्क, आपका इल्म, आपकी मेहर, इसका एक एक करके आपने हमें सारा एहसास करा दिया। अब और क्या देखना बाकी रह गया है? अब क्यों तड़पा रहे हो धनी? अभी भी आपके दिल में कोई और बात पड़ी पड़ी है? इससे तो और क्या हो सकता है? अब तो सारे राज खोल दिए, आपके दिल के अंदर टटोल कर हमने देख लिया, अब तो और कुछ नहीं बचा, अब और कोई राज नहीं है। अब हमें क्यों तड़पा रहे हो? और हासिर हो इश्क पर सब देखी जो दिखाए। अब हंसी रूहो इश्क पर, हमारे इश्क की हंसी हो, ताकि हम ये कह चुके हैं कि इश्क हमारा ज्यादा है, अब हमारे शब्द भी कैसे वापिस ले। जो आशिकी की बात हमने कह दी थी, जब आपने ये बात बताई कि रूहों बेशक इश्क तुम्हारा ज्यादा है, पर आशिक न कहियो कोई, आप आशिक नहीं हो सकते, आशिक तो मैं ही हूं। तब ये बात हमारी समझ में न आई।
हम अपने आशिकी के गरूर में आ गए। हम आपको पल पल जिस कदर रिझाते थे, हमें हमारी आशिकी ही देखने में आई। बस यही बात आपने हमें इस खेल में लाकर बता दी। अब क्या था, हमारे इश्क की ये हासिल जो करनी थी कर ली। जो हमने कहा था कि हमारा बल बहुत ज्यादा है, निकल गई हवा हमारी, सारी एकड़ी हमारी निकल गई। हासिल हो गई हमारी। जिस इश्क का दावा हमने लिया था, वो इश्क हमारा हवा हो गया। खेल में आते ही इस खेल के अंदर हम ऐसे रल गल गए, आपके इश्क को हम भूल गए। और अब याद दिला रहे हो, फिर भी याद नहीं आ रही। इससे बड़ी हंसी और क्या हो सकती, इससे बड़ी हंसी और क्या हो सकती है धनी, कि जब आपके सामने बैठे हैं तब तक आपके इश्क के गुण गा रहे हैं। जैसे ही यहां से खड़े हो जाते हैं, फिर आपके इश्क को भूल जाते हैं। ये तड़प दिल से तुरंत ही निकल जाती। ये हंसी हमारे इश्क की हमने देख ली धनी। यही तो हंसी है, बोलना कुछ और करना कुछ और। बोल रहे हैं आपके इश्क की बातें, जुबान से आपका नाम निकल रहा है, जुबान से प्यार का इकरार हो रहा है, और दिल में माया अभी छूटती नहीं। यही तो हंसी है, करना कुछ और, कहना कुछ और। ये हमारी हंसी जो देखनी थी आपने दिखा दी। अब हम तो आपके हुक्म के अधीन हैं। इश्क की हंसी भी देख ली, पता भी चल गया, और आज इस बात का दिल में एहसास भी है, और इस बात का दिल में रंज भी है, दिल में तड़प भी है कि जब आपके सामने खड़े हैं, आपके गुण गाते हैं, आपके गुण सुनते हैं, तब तक दिल में प्यार उमड़ उमड़ कर आ जाए। जब सामने हो तब ऐसा लग रहा है कि बस आपके सिवा और कुछ भी नहीं। जैसे ही आंख खुल जाती है, दुनिया को नजर में भर लेते हैं, तुरंत ही दुनिया का प्यार उमड़ आता, चाहनाएं तुरंत ही हमें लपेट लेती है। यही तो इश्क की हंसी है हमारी, जो आप दिखाना चाहते थे, सारी हंसी हमने देखी। हंसी भी करवा ली, आपका इश्क का एहसास भी हो गया, आपकी साहिबी का भी एहसास। बस अब और क्या रह गया। यही तो अर्श में बातें थी, यही तो रबद हुआ था, यही तो झगड़ा था हमारा। अब हमने इस बात को स्वीकार कर लिया, ये हमारी भूल थी। अब और क्या चाहते, नाक कटवा ली हमने, अब और क्या चाहते। बस धनी, अब तो आपके चरण में फिर जगा दो। जो देखना था सब कुछ देख लिया, और सारी बातों का हमें एहसास भी हो गया इस इल्म से।
अब कोई बात दिल में नहीं रहती हमारी, जरा सा भी मैं पना अब हमारा नहीं रहा। बस अब तो हमें यहां से घर ले चलो। क्यों न होए हुक्म को हुक्मा, जो किया इब्तदाए। अब आप हुक्म को हुक्म क्यों नहीं कर रहे, जैसे पहले किया था इब्तदाए शुरू में, जब हम आपके साथ ब्रज में आए, 11 साल तक तो ये माया हमें स्पर्श भी नहीं कर पाई थी। आपके इश्क में ही हम गलतान थे, और जब आपके हुक्म ने माया हमारे दिल में भर ली, तब 52 दिन तक आपसे हमारी जुदागी हो गई। और उस 52 दिनों के बाद या उस दरमियान कभी हमने आपसे एक बार भी ये नहीं कहा था कि प्रीतम घर ले चलो। फिर भी आपने अपने हुक्म को हुक्म कर दिया था कि खेल को बस कर दो, खत्म कर दो। आपके हुक्म ने एक पलक में इस खेल को खत्म कर, हमें लेकर चल दिए आप योग माया के ब्रह्मांड। वहीं पे रास की रामतों के बीच में बिना हमारी विनती किए आपने ही तो हमें चौंका दिया था। उसी रास से आपने ही तो हमारे दिल की तड़प मिटाने के वास्ते भजनानंद स्वरूप में आकर सारी लीलाएं की थी, और रास से फिर हमें वापिस घर लेकर आए। ये सब आपने आपने ही मर्जी से तो किया था। तो अब क्या है, जब हमने फिर से एक खेल मांग लिया, ठीक है आपने कहा था कि ब्रज में मैंने अपनी मर्जी से खेल खत्म किया, अब आपकी मर्जी से खेल खत्म होगा। जब आप कहोगे तब खेल खत्म होगा। तो अब तो हम कह रहे हैं धनी, पिया जी, धनी जी, खेल को बस करो, दिन बीते हैं बुरे। रो रो कर, तड़प तड़प कर तो आपको विनती कर रहे कि बस अब खेल देख लिया, अब कुछ नहीं देखना बचा, अब आपके हुक्म को हुक्म करो धनी। जो पहले किया इब्तदाए, जो हुक्म आपने ब्रज में कर दिया था कि खेल खत्म कर दो, एक पलक में खेल खत्म करके आपने हमें अर्श पहुंचा दिया। बस धनी, जो आपने फिर से आने आते समय कहा था कि आप कहोगे, जब आप माया से बेजार हो जाओगे तब मैं खेल खत्म कर दूंगा। तो लो धनी, हम माया से बेजार हो गए, अब हम आपके बिना नहीं रह सकते, हम तड़प रहे हैं आपके बिना। अब हुक्म को हुक्म कर दो, अब क्या चाहिए, आप कर सकते हो।
क्योंकि आपका ही तो हुक्म चल रहा है, आपके हुक्म से ही तो हम यहाँ पे रुके रखे। हुक्म कोई और थोड़ी है, आप स्वयं ही तो हुक्म, तो हमें किस वास्ते यहाँ रोके रखा है धनी? जो आप हमसे कहलवाना चाहते थे सारी बातें हमने कह दी, मानी अपनी भूल, हमने अपनी भूल कबूल कर, आपकी साहिबी का पता चल गया, आपके इश्क का पता चल गया, आपकी आशिकी का पता चल गया, और आपकी आशिकी को हमने शिरोधार्य कर लिया, कबूल भी कर लिया। अब तो हुक्म को हुक्म करो, इस खेल को खत्म कर। और तो क्या कहूं, हम तो आपके हुक्म के अधीन, हमारा बल तो कुछ चल नहीं रहा है, बस विनती करने के सिवा हम और कुछ कर भी क्या सकते हैं। हाथ जोड़ आपके चरणों में, बस यही नाक रगड़ कर आपके चरणों में आपकी भूल, हमारी भूल कबूल कर, जो आपसे रबद कर लिया हमने, हासी भी हो गई हमारी। अब हुक्म को हुक्म करो, जो पहले किया था इसी तरह अब खेल को खत्म कर देवे। हुई उम्मीद सब पुराना, अब क्यों न दीजे रूहे जगाए। सारी उम्मीद, सारी चाहनाएं हमारी पूरी हो गई। खेल देखने की चाहना थी, वो भी पूरी हो गई। आपका खेल हमारा क्या बिगाड़ लेगा, ये जो दिल के अंदर बात आई थी वो भी पूरी हो गई। खेल के अंदर आकर आपकी पातशाही का भी पता चल गया। खेल के अंदर आकर आपकी साहिबी का भी पता चल गया, आपके इल्म को भी समझ लिया, आपकी मेहर भी प्राप्त हो गई। अब क्या रह गया? उम्मीदा सारी पूरी हो गई। जो अर्श में सुख हम नहीं ले पाए थे, वो सारे सुख आपने हमें इस खेल में लाकर दे दिए। हंसी भी करवा ली, उम्मीदा भी हमारी पूर्ण, खेल की वास्तविकता का भी हमें पता चल गया। जिन चीजों के पीछे हम दौड़ रहे थे, पता चल गया कि उन चीजों का कोई वैल्यू, कोई महत्व है ही नहीं। बस आपके बिना सब कुछ फीका है। अब हमारी कोई चाहनाएं बाकी न रह गई, न अर्श की न फर्श की। संसार की भी सारी चाहनाएं हमारी पूरी हो गई। खेल जिस तरह से आपने दिखाना था हमने देख लिया। जब मैं खुद ही हमारी खत्म हो गई तो चाहनाएं कहां से बची? हमें खेल की वास्तविकता अच्छी तरह से समझ में आ। अब क्या रह गया? हुई उम्मीद सबकी पूर्ण, हम सब रूहों की चाहनाएं पूरी हो गई। अब अर्श, अब क्यों न दिए रूह जगाए, हे धनी।
अब क्यों नहीं जगा रहे? अब अधिक और क्या दिखाना बाकी रह गया है? सारी चाहनाएं तो हमारी पूरी कर दी आपने। अब खेल में और देखना रह ही क्या गया है? अब तो हमारी विनती सुनो। ये धनी, ये अर्जी हंसी में मत निकालो। तहे दिल से हम आपको अर्ज कर रहे हैं कि धनी अब तो हम जगा लो। अब हम आपके बिना एक पल भी नहीं रह सकते। जब आपकी पहचान हो गई, तब आपकी जुदागी को हम कैसे सहे? आपने जब तक पहचान नहीं करवाई थी, तब तक ठीक है, मौज कर रहे थे हम इस खेल के अंदर। बड़ी चाहतों से खेल में हम गुम रहे थे। आपके हुक्म ने आपकी पहचान करा दी। अब हम में हमपना कछु न रहा। जब पहचान हो गई तो अब मुझ में मेरापना तो रहा ही नहीं। तो चाहते भी हमारी पूरी हो। सभी रूहों की उम्मीद, जो खेल देखने की बड़ी चाव से हमने आपसे मांग की थी कि जो भी हो धनी, खेल तो देखना ही है, हमारी चाहते पूरी हो गई। धनी अब आपके चरणों में हमें जगा दो। हम आपके बिना अब नहीं रह सकते। लाड हमारे अर्श के हमसे न छूटे खीना। ये जो लाड हमने आपसे अर्श में किए, आपने हमसे जो लाड किए थे, वो हम एक पल के लिए भी नहीं भूल पाते। रह रह के दिल के अंदर आपके लाड भर भर कर आ जाते। अर्श के 25 पक्षों में आपके संग की हुई सारी खिलवत की, अर्श की, प्रेम की, मस्ती की ये लीलाएं हमें बार बार तड़पा रही। एक एक सुख हमें अर्श के याद आ रहे। किन सुखों को मैं गिनती करूं आपसे? सागरों के सुख के टापू माहौल के सुख। किस कदर आप हमें अंग से अंग लगाए के कितनी हंसी और विनोद की लीलाएं करते थे। किस कदर आपके संग हम अर्श में आसमान की सैर करते थे। पश्चिम के चौगान में पशु पंछियों के ऊपर असवार होकर आपके पीछे आपकी कमर को पकड़कर किस कदर में आपसे लिपट कर बैठी थी। कैसे आप उन पंख वाले घोड़ों को आसमान में उड़ा रहे। इतनी तेज हवाओं के बीच में मैंने आपको इस कदर चिपक कर बैठ गई थी जैसे आपसे कभी अलग ही ना होगा। आपके ये लाड, आपके ये प्यार की मस्तियां हम कैसे भूले? पल पल हमें अर्श की ये सारी मस्तियां याद आ रही।
कैसे पश्चिम के चौगान में आपके संग हम दौड़ते थे, कैसे आप थक कर गिर जाते थे और हम आपसे आगे निकल कर हंसी से बेहाल हो जाती थी। कहां गए मेरे ये सुख, एक एक लाड जो आपने अर्श में हमें रूहों से किए थे, एक एक करके आज याद आ रहे थे। लाड हमारे अर्श के हमसे न छूटे खिन, एक पलक के लिए भी आपके किए हुए ये लाड हम भूल नहीं पा रहे, छूटते नहीं हमसे। उसी मस्ती हमारे दिलो दिमाग में पल पल छा जाती है। अक्स हमारे के अक्स क्यों लगे दाग तीना। और ये सारी मस्तियां दिल में बसने के बाद भी हमारे मूल स्वरूप का अक्स जो आत्म है, और उस आत्म का अक्स जो एक तन है, उसे कौन सा गुनाह लग रहा है, कौन सा दाग लग रहा है उसको। पल पल जब आपकी याद में तड़प रही है, तब कौन सा दाग लगा रहे। अब तो आपके बिना हम रह नहीं पा रहे। इस तन को जो शोभा मिली, इस तन ने जो हुज्जत ले ली आपके प्यार की, तो उसी प्यार में तो यहां तड़प रहे हैं हम। अब कौन सा दाग लगा रहे हो हम पे, अब क्यों जुदागी कर रहे हो हमसे। अब तो हमें आपके अंग से अंग लगा लो प्रीतम, हम आपके अर्श के सारे सुखों को एक पल के लिए भी नहीं भूलेंगे। ये सारे सुख रह रह के हमारे दिल के अंदर बढ़ चढ़ के आ रहे हैं। तब इस तन को आप कौन सा दाग लगा रहे हो। बस आपके इसी सुखों के अंदर डूब कर रहने वाली, इन्हीं आपके इश्क के सारी लीलाओं को दिल में भर कर उसी मस्ती में खो जाने वाली सभी रूहों के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। प्रणाम। क्यों